हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ बहुत ही बढ़िया होंगे फ्रेंड्स। एक और बार आ गया हूँ आपके लिए नई वीडियो लेकर। इस वीडियो में आपको इस 2.1 होम थिएटर की जो हमारी किट होती है उसका फुल रिव्यू करने वाला हूँ साउंड टेस्ट के साथ। अगर आपको फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कॉमेंट करें एंड शेयर करें अपने फ्रेंड्स में। और अगर चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट के। तो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास कोई होम थिएटर है जो कि 2.1 का है तो आप इस वीडियो को देखकर इस वीडियो की आसानी से मतलब इस बोर्ड को आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं अपने होम थिएटर में। और फ्रेंड्स अगर आप कोई होम थिएटर बनाना चाहते हैं घर पर ही बहुत ही कम प्राइस में तो वो भी आसानी से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर इस बोर्ड की क्वालिटी की बात करूं तो बढ़िया क्वालिटी मिल जाती है। और कंपनी की बात करूं तो ये आपको गुड लक की कंपनी से मिल जाता है। और इसमें हमारी 3 आईसी होती हैं 20-30 की। और यहाँ पर हमारे एक आईसी मिल जाती है जो कि आप बोर्ड पर देख सकते हैं, यहाँ बोर्ड पर लिखा होगा। ये 4558 की एक आईसी मिल जाती है जो कि हमारी बेस के लिए यूज़ होती है फ्रेंड्स। तो चलिए इसकी मैं आपको वायरिंग करके दिखाता हूँ और साउंड टेस्ट दिखाते हैं, देखते हैं इसका कैसा है साउंड टेस्ट। तो फ्रेंड्स चलिए। तो फ्रेंड्स इस किट की जो हमारी वायरिंग है बहुत ही सिंपल वायरिंग है। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे स्पीकर का, जहाँ पे ये स्पीकर लिखा है यहाँ पे हमारे स्पीकर के वायर जुड़ जाएंगे सिंपली। जहाँ हमारे साउंड लिखा है और यहाँ पर हमारा जो बेस लिखा है यहाँ बेस के वायर जुड़ जाएंगे। और यहाँ पर हमारा जो साउंड लिखा है यहाँ पर हमारा शायद इनपुट सेक्शन होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आसान, बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं। और यहाँ जहाँ वूफर लिखा है हमारा सब वूफर के कनेक्शन हो जाएंगे। 12012 का आपको इसमें ट्रांसफार्मर यूज़ करना है। तो 12012 मैं अपना ट्रांसफार्मर ले रहा हूँ, ये रहा हमारे पास जो कि 2 एम्पियर का ट्रांसफार्मर है फ्रेंड्स 12012 में। तो इसकी सबसे पहले हम वायरिंग करेंगे इसमें 12012 आसानी से वायर कर लेना है। अगर आपको नहीं पता लग रहा है, अगर आपके बोर्ड में कहीं पे प्रिंटिंग नहीं की गई है तो आप इससे भी पता लगा सकते हो। जो हमारे ये यहाँ पर हमारा ब्रिज रेक्टिफायर लगा हुआ है, यहाँ पर भी आप आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। जो हमारा ग्राउंड है वो इस बोर्ड के ग्राउंड में दे देना है। और जो 12012 का है वो हमारे यहाँ पर सिंपली, जैसे ये प्रिंट देख रहे हैं आप, इस प्रिंट पे हमें दे देनी है। तो फ्रेंड्स चलिए यहाँ पर मैं अपनी वायरिंग कर लेता हूँ। तो हमारे ट्रांसफार्मर के जो वायर है अच्छे से सोल्ड हो गए हैं। इसके बाद यहाँ पर हम अपने वॉल्यूम और हमारा जो बेस का वॉल्यूम है उसके वायरिंग कर लेते हैं उसकी। तो फ्रेंड्स अब मैं जो ये वूफर ले रहा हूँ यहाँ पे हमारा 5.25 इंची का सब वूफर यूज़ कर रहा हूँ मैं। तो ये हमारा 5.25 इंची का सब वूफर है जो कि आपको मार्केट में आसानी से मिल जाता है। तो यहाँ पर मैंने पहले से ही यहाँ पर वायर सोल्ड कर रखे थे। ये 20 वाट का है फ्रेंड्स, तो 20 वाट का ही यूज़ करना है आपको। यहाँ पर जो हमारे ऊपर के वायर जुड़ेंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो हमारा बोर्ड पे प्रिंट है फ्रेंड्स, प्रिंट देख सकते हैं, आपको मैं जूम करके दिखा देता हूँ। हाँ तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो हमारा वूफर लिखा हुआ है यहाँ पर हमारे सब वूफर के कनेक्शन होंगे। तो यहाँ पर मैं सब वूफर के कनेक्शन कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने अपने सबवूफर के कनेक्शन भी कर लिए हैं। अब यहाँ पर सैटेलाइट स्पीकर के हमें कनेक्शन करने हैं। सैटेलाइट स्पीकर के कनेक्शन हमें सिंपली कर देने हैं यहाँ पर, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पे स्पीकर लिखा हुआ है हमारे बोर्ड में, तो यहाँ पर हमारे सैटेलाइट के कनेक्शन हो जाएंगे। सैटेलाइट के कनेक्शन कर लेता हूँ मैं, फिर आपको दिखाता हूँ। फ्रेंड्स सैटेलाइट कनेक्शन के लिए, स्पीकर के लिए मैं ये स्पीकर बॉक्स यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर सिंपली हमें कनेक्शन कर देने हैं लेफ़्ट, राइट और ग्राउंड में। तो यहाँ पर हमारे, आप देख सकते हैं ये हमारा साउंड का कनेक्शन इस तरीके से यहाँ पर प्रिंट देख के हम यहाँ दूर कर दे रहे हैं ताकि हमारे जो कनेक्शन है वो हमारे पास पास मैच ना हो। तो इस तरीके से यहाँ पर मैं कनेक्शन कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी फुल वायरिंग हो चुकी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर चलिए अब हम इसे टेस्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर मैंने ऑन भी कर दिया बोर्ड को, हमारा बोर्ड ऑन हो चुका है। तो चलिए यहाँ पर मैं अपने फ़ोन को लगा के एक नॉन कॉपीराइट सॉन्ग प्ले करता हूँ और देखते हैं फ्रेंड्स इसका साउंड टेस्ट कैसा है, इसका बेस कैसा आ रहा है हमारे 5.5 इंची सबवूफर के साथ। तो चलिए एक बार टेस्ट करते हैं, सॉन्ग प्ले करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने मोबाइल फ़ोन लगा लिया है अपने आरसी केबल में। तो फ्रेंड्स चलिए यहाँ पर मैं एक सॉन्ग प्ले करता हूँ और फिर देखते हैं हमारा जो साउंड टेस्ट है कैसा आ रहा है। तो एक नॉन कॉपीराइट सॉन्ग प्ले कर दिया है मैंने और यहाँ पर मैं आवाज़ बढ़ाता हूँ। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं अब यहाँ पर मैं अपना बेस का वॉल्यूम अप करता हूँ थोड़ा। तो फ्रेंड्स साउंड टेस्ट देख सकते हैं आप किस तरीके से हमारा जो साउंड है वो आ रहा है, इसका बेस देख सकते हैं आप। जो फ्रेंड्स इसका बेस है वो बहुत ही बढ़िया बेस आ रहा है फ्रेंड्स। अगर ये हमारा बॉक्स में लगा होता सबवूफर तो इसका बेस की क्वालिटी आपको अच्छे से पता लगती। अभी ये ओपन में है तो इस आपको अच्छे से पता नहीं लग रही फ्रेंड्स। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका आपको साउंड बॉक्स बना के दिखाऊंगा, एक होम थिएटर बना के दिखाऊंगा इसी बोर्ड से फ्रेंड्स, आने वाली वीडियो में बनाऊंगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। अब मैं इसमें जो कनेक्ट करने वाला हूँ फ्रेंड्स 8 इंची का सबवूफर कनेक्ट करने वाला हूँ, वो भी 40 वाट में। तो फ्रेंड्स अब उसके अंदर देखते हैं हमारा जो बेस का परफॉर्मेंस है इस बोर्ड का वो कैसे रहने वाला है फ्रेंड्स। तो चलिए एक बार ट्राई करते हैं। तो चलिए ऑन करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं जो हमारा सबवूफर है 8 इंची का किस तरीके से हम बेस आ रही है, देख सकते हैं फ्रेंड्स, बढ़िया बेस आ रही है फ्रेंड्स। वाइब्रेट फ्रेंड्स देख सकते हैं किस तरीके से वाइब्रेट हो रहा हमारा सबवूफर। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी आपको? अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करें। चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। तो फ्रेंड्स ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट मिलते रहेंगे आपको मेरे चैनल पर। और इसके लिए माफ़ी चाहूँगा कि वीडियो नहीं डाल पा रहा था चैनल पर, तो अब रेगुलर वीडियो आने वाली है चैनल पर फ्रेंड्स, वो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग। और इसका एक साउंड बॉक्स बना के दिखाने वाला हूँ अब आपको। आने वाली वीडियो में आपको इसका साउंड टेस्ट और साउंड बॉक्स बना के दिखाऊंगा फ्रेंड्स। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।